to India with her, and that India, that's why I become so love, and she is just kindly asking to you, well, when are you going to come to Turkey? Because there are too many fans waiting for you. Yes, thank you so much for all of you. Thank you very much, and I wish your business all goodness. And guys, I hope up. Inshallah, your business does well. And yeah, Alkam, I always wanted to make a film in Istanbul because I think it's very interesting to shoot there. So if I get an opportunity. And meanwhile, thank you for doing business from India. Keep on flourishing. And baki log bhi join kar lo inke saath business mein, paisa ho jayega. Fir Gujarat jaake hum ek jet le lenge. Fir alag alag cities mein, alag alag fan clubs mein, usi plane mein jaaye karenge. So thank you for starting this for us. Thank you. Okay, one last question from the girls of Indonesia. Yes, ma'am. One. G. Guys, ek second yaar. Walaikum salam, rahmatullahi wa barakatuh. Sir, my name is Jihan. We are Rockstar Indonesia. Thank you. I don't have question for you. I just want you to know that this year our fans club will celebrate 17 years of our fans club. Thank you very much, all you girls, Rockstars from Indonesia. God bless you. I keep reading you guys on the social media. And you people are all very beautiful, mashallah. And when I come there next time, I'll spend more time with you. And I really look forward to seeing you. Thank you for being here and dancing so well, I've been made to understand. Thank you so much, sir. Okay. I think, sir, jo hum log plan kar rahe the, wo tayyar hai. Guys, ab silence, ab shanti, because you don't want to miss this. Can we play track number one? Ye yaad ho jayega. Okay, Suren wants me to. कोई ना कोई चीज ऐसी जब भी मैं म्यूजिक सुनूं इस फिल्म से जो याद है तो मुझे दो चीजें याद है. एक इसका एक डायलॉग याद है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है. और मुझे अब एक्चुअली कमाल की बात यह है कि मुझे मालूम नहीं एक्चुअल डायलॉग क्या है. कि वो छोटे छोटे देश थे कि बड़े बड़े देश थे. बड़े बड़े देश थे. ओके, छोटे छोटे नहीं थे, बड़े थे. ओके, देख तूने उल्टा बताया मुझको तब ना. तूने छोटे छोटे कराया था शुरू में गुज्जू. देखो ऐसा म्यूजिक तो बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें तो होती रहती हैं. So I remember this from the movie, and of course I remember just standing there with my violin and my topi like this. Okay, all I heard from this side was okay. Track number two. मैं आंखें बंद करता हूं तो तुम्हें देखता हूं. मैं आंखें खोलता हूं तो तुम्हें देखना चाहता हूं. मेरे नैना, मेरी नैना को ढूंढता हूं. तुम उसे प्यार कहो, पागलपन या दिल की धड़कन, एक ही बात है, मैं तुम्हें जिंदगी भर प्यार करूंगा. फिर क्या, और मैं तुम्हें मरते दम तक प्यार करूंगा. और उसके बाद और ये आखिरी वाला है बिकॉज हाल ही में इस फिल्म को 21 साल पूरे हुए थे. ट्रैक नंबर आई एम सॉरी आई फॉरगेट थिंग्स फ्रॉम माय फिल्म्स. आई टेल यू द रीजन आई फॉरगेट थिंग्स फ्रॉम माय फिल्म्स बिकॉज जब मैं करता हूं तो मुझे ये नहीं पता होता मैं ठीक कर रहा हूं कि गलत कर रहा हूं. सो मैं कभी भी आप लोग इतना प्यार कर रहे हैं बट जो भी डायरेक्टर्स हैं कैमरामैन हैं राइटर्स हैं whatever I do is because of them. I'm not saying it out of modesty. So I just do it and I forget it. They look after it. So because मुझे लगता है कि मैं वो कर दिया और इन्होंने किया है और ये सब संभाल लेंगे तो मुझे याद नहीं रहता है. मुझे याद रहना चाहिए. Correct. So track number three.
प्यार और प्यार भी एक बात है। कुछ कुछ होता है अंजलि, तुम नहीं समझो। ये मैं इस डायलॉग के बारे में मैं करण को भी आज मिलूंगा, अभी रात को तो उसको बताऊंगा। मुझे ऐसा लगता है ये दुनिया में किसी भी माशूका या माशूक को, मर्द को या औरत को, बेवकूफ बनाने की सबसे अच्छी लाइन है। मैं आप लोगों से एक सवाल पूछता हूँ, इसका क्या मतलब है? अगर आप, आपके पास एक लड़का आया और उसने कहा कि राधिका मुझसे शादी, तुम मुझसे प्यार करती हो, मैं तुम्हारे बिना जी नहीं सकता। सपोज एक लड़की आई, सीमा ने आके रवि को बोला कि रवि मैं तुम्हारे बिना जी नहीं सकती, क्या तुम मुझसे प्यार करते हो? अब उसका जवाब सुनिए आप। हम एक बार जीते हैं, हम एक बार मरते हैं, शादी भी एक बार होती है और प्यार एक बार होता है। तुम नहीं समझोगी सीमा, तुम नहीं समझोगे रवि, कुछ कुछ होता है और लगता है ऐसे कि कितनी रोमांटिक बात कही है। फिर उसकी फ्रेंड पूछती है उससे कि रवि सीमा ने हाँ बोल दिया, इसे पता नहीं यार, उसने बोला कुछ कुछ होता है, मैं समझूंगी नहीं। तो दिस इज अकॉर्डिंग टू मी द ग्रेटेस्ट डायलॉग करण जौहर हैज रिटन फॉर लवर्स विदाउट मेकिंग एनी कमिटमेंट टू एनीवन। इट जस्ट इंप्रेसेस यू। एवरीबॉडी बॉट इट, एवरीबॉडी बॉट इट, सबको यकीन है इस डायलॉग पे। और आप है ना, कभी भी ट्राई कर लेना, मुझसे यंग लड़के लड़कियां मिलते हैं बिकॉज दे थिंक आई एम अ रोमांटिक हीरो, सो देन दे आस्क मी, this dialogue will never fail and never get you caught and never put you in trouble. You can always use this and us waqt lagega usko, jaise main Suren ko bol dun ki yaar hum ek baar jeete, ek baar shaadi bhi ek baar hoti hai pyar, tu nahi samjhega Suren kuch kuch. Correct sir. Kal milte hain, okay bye. Aisa karke pata farak nahi padta yaar. Tum ek second sir, main ye bahut ajeeb si baat nikli hai yahan se. एक गुच्छू आदमी कह रहा है कि कौन कंबख्त बर्दाश्त करने को पीता है। ड्राई स्टेट बैंड है तुम्हारी स्टेट में, पता है? इसकी इसकी फोटो डाल दो गुजरात में। आपने तो अपनी फिल्म में वो भी सिखा दी कि गुजरात में कैसे धंधा होता है। नहीं भाई, मैं अम्मी जान कहती थी अम्मी जान कहती थी कोई भी धंधा छोटा नहीं होता और धंधे से बड़ा कोई मजहब नहीं होता। लेकिन ट्राई मत करना गुजरात में इस धंधे का, बहुत कौन सा डायलॉग हुआ? ओके ओके ओके, इसको वाला चाहिए तेरा बिल्कुल ना, तो एकदम नंबर वन अयाश निकल रहा है। तेरे को प्राइवेट प्लेन चाहिए, तेरे को सब शराब चाहिए, शबाब चाहिए, कबाब चाहिए, तू बहुत गलत आदमी है। कौन कंबक बर्दाश्त करने को पीता, हम तो पीते यहां पर बैठ सके, तुम्हें देख सके, तुम्हें बर्दाश्त कर सके। इसके बाद मुझे मालूम नहीं है, मतलब बड़ा कोई इतना ही है वैसे यार। हाँ, हाउ वी कैन प्लीज। ओके सो जिन लोगों ने सवाल पूछे थे प्लीज सर। ओके, एक उन्होंने पूछा था, एक इन्होंने, एक इस लेडी ने, एक उन्होंने, द इंडोनेशियन गर्ल्स। आई थिंक फर्स्ट गिव द थिंग्स टू द गर्ल्स फर्स्ट, इंडोनेशियन गर्ल्स। मुझे क्या लगता है यार, सवाल सभी के अच्छे हैं, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। हाँ, सबसे अच्छा तेरा, तेरे को प्लेन दूंगा मैं। गिव इट टू दिस गर्ल्स, द यंग गर्ल्स है एंड दिस यंग लेडी हियर आल्सो। जिसने सवाल पूछा सब फूट पड़ेंगे। ओके नेक्स्ट वन सर, वो दो लड़के भी थे वहां पीछे भी थे, इसको देखिए मेरे अर्जुन, अर्जुन भतीजे को तो अर्जुन को दे देना प्लीज यार। इसको भी दे देना सर, यहाँ पे इसको भी दे देना सर। सर ये तो खर्चा करा रहे हैं आपका, ये तो चाहता कि आप जेट खरीदे। गुरु गुरु का है, नार कुंडा नार चप्पा बन रहे सर। सर यहाँ पे रक्षित, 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 एक रक्षित को भेज दो। आखिरी है, सो गिव वन टू रक्षित प्लीज। रक्षित, सॉरी आई एम नॉट चूजिंग बेटर। अंशुल तेरे को बहुत बहुत धन्यवाद दिल से यार। आई कैन इफ यू वांट टू डांस इट। ओके गाइस, नाउ फोन रख दो, दिस इज योर मोमेंट, दिस इज योर। जब बैक मिलूंगा तुझे गिफ्ट दूंगा। तू गिफ्ट लेने आया था इतनी दूर, मम्मी और
डैडी के ग्रेव पे जाके तू फूल चढ़ा रहा है और यहाँ पे आके गिफ्ट मांग रहा है तू मुझको, एकदम बिल्कुल कोई लगन नहीं होनी चाहिए तुझको, एकदम प्यार होना चाहिए ऐसा। ओके गाइस, डायलॉग सुन लिया, अब ये ज्यादा बड़ा रिटर्न गिफ्ट है, खड़े हो जाओ सारे, बिकॉज ये वैसी हो सकती है। स्टेप्स किसको आती है, किसको आती है, तो तू अपने कुर्सी पे खड़ा हो जा, कुर्सी पे खड़ा हो जा, गिरना नहीं है, गिर जाना प्लीज, खड़ा हो सकता है कुर्सी पे, टूट जाएगी। अच्छा तो यहाँ आ जा सामने, आ जा सामने, आ जा इधर, आ जा इसको आने दे यहाँ पे प्लीज, थैंक यू। आप यहाँ पर डांस करना, मैं फॉलो करूंगा, ओके, थैंक यू बेटा, थैंक यू। आप यहाँ डांस करना, मैं फॉलो करूंगा, उस तरफ मुंह करके करेगा तो सब फॉलो कर सकेंगे, नहीं? अरे बिठा दो सबको। ओके, छैया छैया आपका नाम क्या बेटा? रोहित, रोहित फ्रॉम मेरठ जो है वो हमारे को लीड करेंगे। छैया आते हैं ना पूरे स्टेप्स, दिखा मुझे करके, दिखा बुद्धू बना रहे हैं, सिग्नेचर स्टेप कर दे बस, ऐसे खाली करके दिखा, ऐसे वाली करके, ये नहीं रे छैया छैया की स्टेप, ओके।
आ रहा है तब तक बैठे रहना मैं ले लूंगा तेरा कार्ड बेटा फिक्र मत कर बांग्लादेश से आए तो सबको वहीं पे फोटो मिलेगा चाहे आप बांग्लादेश बेंगलुरु बर्मिंघम ब्राजील सबको वहीं फोटो मिलेगा ओके थैंक यू वेरी मच आई लव यू वेरी मच थैंक यू फॉर बीइंग हियर गाइस थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू ऑलराइट गाइस 15 पीपल द पीपल हु आर स्टैंडिंग एट द फायर दे विल गाइड यू बी केयरफुल प्लीज यार भगदड़ी मत करना थैंक यू सो मच एवरीबॉडी थैंक यू